थल्लों पिछों हो के बंद कर फिर करंट मारता जी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जी, इसका हमने कंप्रेसर चेंज किया है। ये कंप्रेसर हमने उतार दिया चाइना का, ये चाइना का कंप्रेसर हमने उतार दिया और ये पोमा कंप्रेसर इंस्टॉल किया है। ये इसके साथ मोटर है 7.5
बंद कर बंद कर बंद कर। लगी रहेंगे।